जी भाइयों, सभी को सत श्री अकाल, आदाब। और ये वीडियो है भाई अमृतसर से, और मैं हूँ वीरू अमृतसरिया। और आपके लिए ये शौक़ लेके आऊँ भाई फॉर सेल के लिए, ठीक है। और ये नर है बहुत अच्छी क्वालिटी का, और ये मादियाँ भी, और ये 6 बच्चे हैं भाई चीता कलर के। तो उम्मीद है आप लोगों को ये पसंद आएगी। 3 मादियाँ, बहुत अच्छी मादियाँ ये, वो देखिए भाई, कम से कम 3 साल की उम्र की ये मादियाँ हैं, और ये नर भी। नर कोई होगा कोई भाई 2 साल के आसपास, बहुत अच्छा नर है। तो क्रीज का मौसम है, आपको मालूम ही है, तो पंख वगैरह इनके आ रहे हैं। ये देखिए मादी, चेहरा देखिए इसकी, नो ये देखिए मादी भाई, बहुत अच्छी मादी है। 2 बादामी में है, ये हल्के पीले में आ जाती है। ये देखिए चेहरा देखिए इसका। और ये बच्चे हैं भाई, बच्चे ही फॉर सेल के लिए हैं। चीता रंग के हैं, बीच में बादामी हैं, लाखे हैं, बहुत अच्छे नस्ल के बच्चे हैं भाई। ये देखिए, इनमें से नर भी मेरे ख्याल से 3-4 तो नर ही हैं भाई, 3-4 तो नर ही लग रहे हैं मेरे को। हाँ, 4 नर हैं भाई, 2 मादियाँ हैं। ये वाला भी नर है, ठीक है। जिस किसी को भी चाहिए मेरे से कांटेक्ट कर ले। ये लोड का लोड ही अगर किसी को उठाना है तो मिल जाएगा। और प्राइस इसका मेरे से कांटेक्ट कर ले, मैं प्राइस भी आपको बता दूंगा भाई, ठीक है। 8 की रेंज में ये नर मिलेगा, और 4 की रेंज में ये मादियाँ हैं, ठीक है। जिस किसी को भी चाहिए मेरे से कांटेक्ट करें। लोकेशन अमृतसर है, लोकेशन अमृतसर खास में है भाई। तो ट्रांसपोर्ट मैंने आपको पहले भी बताया भाई, ओनली पंजाब में होगी। अगर आउट ऑफ पंजाब करवानी है किसी को, तो आप गोल्डी बाई से या फिर साहिल से कांटेक्ट कर सकते हैं, वो ट्रांसपोर्ट कर देंगे। वो चार्जेस आपको अलग से देने पड़ेंगे। ये देखिए मादी, बहुत अच्छी क्वालिटी के बर्ड्स हैं भाई। जिस किसी को भी चाहिए मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं नंबर अपना डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा, ठीक है। ये नर है, ब्लैक वाला भी और चीता भी। ये देखिए मादी, आप स्क्रीनशॉट लेके ना मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। जो बच्चे हैं भाई, बच्चे सभी एक साथ ही मिलेंगे। 6 बच्चे हैं, 6 का 6 की लोड आपको मिल जाएगा। 1 या 2 वैसे नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है। मेरे से कांटेक्ट कर ले, बच्चों का लॉट एक साथ ही आपको मिल जाएंगे, और मादियाँ भी। ये नर है भाई, 2 साल के आसपास है, और अच्छी क्वालिटी का नर है, बहुत अच्छा हाई साइज़ में, डबल हड्डी में जिसको बोलते हैं। ओके भाई, सभी भाइयों को सत श्री अकाल, सलाम दुआ वीरू अमृतसरिया से, ठीक है। ओके भाई, मिलते हैं।